Now, it can happen that a foreign company may have a subsidiary in India. The question is, just because the foreign company has a subsidiary, can we say that it is also having a PE in India? The answer to this clause is given in clause number 7, which says that the fact that a company which is a resident of a contracting state controls or is controlled by a company which is a resident of the other contracting state. So just because the FCO controls the subsidiary, or for that matter, if there is another company which would have controlled the subsidiary or which carries on business in that other state, whether through a PE or otherwise, shall not of itself constitute either company a PE of the other. Matlab, sirf isliye ki ye company foreign company ki subsidiary hai, ye iski PE nahi ban jayegi. Agar aapko is subsidiary ko PE banana hai, to aapko jo article 5.1, 2, ya fir jo humne article 5.5 aur 5.6 dekha, relating to agent, unme se kisi clause mein jab tak ye subsidiary fall nahi karti, sirf isliye ki dono ke dono jo hai, otherwise shareholding se related hai, dono PE nahi honge. Determination of existence of PE in source state is to be made solely on the basis of Article 5. The above article clarifies that a company shall not be deemed to be a PE or deemed to have a PE in the source state because it controls a company that is a resident of the source state or has a close relationship. Sirf isliye ki aap kisi aur company ko control karte hain jo source state mein hai, aapki PE nahi ho jayegi. A subsidiary company cannot be treated as a PE of its parent or a PE due to identical shareholding. Sirf isliye ki ek foreign company jo hai, aapki parent hai, ye is foreign company ke PE nahi banegi. Management of a subsidiary by its parent or strict control over its activity does not constitute the subsidiary a PE of the parent. Now obviously, अगर इस company की ownership है इस subsidiary में, तो वो चाहेंगे कि जो ये activity कर रही है, वो इनके हिसाब से हो। इनके हिसाब से activity होना और इनकी activity होना, दोनों में बहुत difference है। So just because they are controlling the activity, that does not mean that this becomes a PE of the foreign company. Now let's look at Article 7, business profit. इस आर्टिकल का और आर्टिकल 5 का रिलेटिंग टू पीई बहुत ही क्लोज कनेक्शन है. बिजनेस प्रॉफिट अगर किसी नॉन रेजिडेंट के हैं, वो इंडिया में टैक्स या सोर्स स्टेट में टैक्स तभी हो सकते हैं जब सोर्स स्टेट में एक पीई हो नॉन रेजिडेंट की. बिजनेस प्रॉफिट ऑफ एन एंटरप्राइज वुड बी टैक्सेबल इन सोर्स स्टेट ओनली व्हेन द नॉन रेजिडेंट हैज अ पीई इन द सोर्स कंट्री एज पर आर्टिकल 5. अगर आपके बिजनेस प्रॉफिट है, नाउ व्हाट इज बिजनेस प्रॉफिट, इट इज ऑब्वियसली रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस. तो ये जो बिजनेस प्रॉफिट है, ये सोर्स स्टेट में तभी टैक्स होंगे जब आपकी पीई है. वंस अ पीई एग्जिस्ट एंड द बिजनेस प्रॉफिट ऑफ द नॉन रेजिडेंट आर टैक्सेबल इन द सोर्स कंट्री, द मैनर ऑफ कंप्यूटिंग एंड एट्रीब्यूटिंग इनकम. अब ये रेवेन्यू कैसे कैलकुलेट होगा, कितना एट्रीब्यूट होगा इंडियन ऑपरेशन में, एंड द क्राइटेरिया एंड एक्सटेंट ऑफ डिडक्शन ऑफ एक्सपेंसेस. एक्सपेंसेस कौन से डिडक्शन होंगे, कितने होंगे, आर लेड डाउन बाय आर्टिकल 7. एक बार आपके बिजनेस प्रॉफिट है, एक बार आपकी पीई है, तब आपकी जो एट्रीब्यूशन है या कैलकुलेशन है कि बिजनेस प्रॉफिट की टैक्सेबिलिटी कैसे होगी, वो सब आर्टिकल 7 में है. द प्रॉफिट्स ऑफ एन एंटरप्राइज ऑफ अ कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट shall be taxable only in that state. अगर कोई US enterprise है, उसके profits जो हैं, वो सिर्फ US में ही taxable होंगे. Unless the enterprise carries on business in the other contracting state, unless ये enterprise जो है, business carry on कर रहा हो other contracting state में, यानी let's say India में, through a permanent establishment situated therein. India में अगर इसकी कोई PE है, तभी इसके business profit India में taxable होंगे. If the enterprise carries on business as aforesaid, the profits that are attributable to the PE in accordance with the provision of paragraph 2
may be taxed in that other state. अगर PE है तो entire profit taxable नहीं होंगे, only profits which are attributable to the activity of the PE will be taxable. And how will I do this attribution or calculation? As per the provisions of paragraph 2. Now, when we talk about the UN model, there is a difference which is there. If I talk about the US model convention, the language is more or less the similar to what we have in the OECD. But UN model mein ek additional clause hai, jisko hum force of attraction clause bolte hain. Attraction ka matlab kya hota hai? To draw someone to you. Ab maan lijiye, mere kuch profits the PE ke. ये जो नॉन रेजिडेंट था जिसकी इंडिया में PE थी, ये डायरेक्टली कुछ कस्टमर्स को डायरेक्ट सेल भी कर रहा था. क्वेश्चन ये है कि इनडायरेक्ट सेल से जो प्रॉफिट हैं क्या वो टैक्सेबल होंगे. अगर मैं बात करूँ OECD मॉडल की, तो यहाँ पर सिर्फ वो प्रॉफिट्स जो PE को एट्रिब्यूटेबल है वो टैक्सेबल है. बट UN मॉडल क्या कहता है कि अगर PE होती है तो इवन फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रूल जो है वो लग जाएगा, विच सेज कि और कोई सेल अगर उसी तरह की ये नॉन रेजिडेंट उस स्टेट में करता है, उसके प्रॉफिट भी टैक्सेबल होंगे. सो प्रॉफिट दैट इज एट्रिब्यूटेबल टू द पीई, अप टू हियर इट इज कॉमन टू द OECD मॉडल. सेकंड, सेल्स इन दैट अदर स्टेट यानी इंडिया में ऑफ गुड्स एंड मर्केंडाइज ऑफ द सेम और सिमिलर काइंड एज दो सोल्ड थ्रू द पीई. अगर आप और चीजें बेचते हैं जो सेम है या सिमिलर है उन चीजों से जो आप पी के थ्रू बेच रहे हैं, या देर आर अदर बिजनेस एक्टिविटीज कैरिड ऑन इन द अदर स्टेट ऑफ द सेम और सिमिलर काइंड एज दोज इफेक्टेड थ्रू अ पी. चाहे आप गुड्स या मर्केंडाइज बेच रहे हो या कोई और बिजनेस एक्टिविटी ऐसी कर रहे हैं जो आप अपनी पी के थ्रू करते हैं, उससे भी जो प्रॉफिट एट्रीब्यूटेबल होगा वो भी सोर्स स्टेट में टैक्सेबल हो जाएगा. So this basically is nothing but the summary of what we had discussed. Let us read through it. Article 7.1 of the OECD model is almost similar to Article 7.1 of the US model. It is also similar to the UN model with the exception that the OECD model does not incorporate the force of attraction rule. To illustrate force of attraction rule, if a foreign company sells certain goods at a showroom in the source state, even direct sale to the customer from overseas entity would be attributed to the PE and would be treated as profits arising from the PE. ये source state में अगर showroom है आपका जिसके through आप goods बेच रहे हैं, ये आपकी PE बन जाता है. अगर आप direct sales भी कर रहे हैं customer को, even these will be attributed to the PE. Article 7.1 do not apply to business profits dealt with by Article 8, shipping profits, dividend, interest or royalty. इनके क्योंकि स्पेसिफिक क्लॉजेस हैं, इनका टैक्सेशन उन्हीं क्लॉजेस में उन्हीं आर्टिकल में होगा. सच प्रॉफिट कैन बी टैक्स्ड अंडर द रिस्पेक्टिव आर्टिकल इन द सोर्स स्टेट इवन इन द एब्सेंस ऑफ अ पीई इन द सोर्स स्टेट. अगर पीई नहीं भी है तो भी ये जो बिजनेस प्रॉफिट है, मतलब अगर कोई आदमी शिपिंग का काम कर रहा है उसके लिए शिपिंग का जो प्रॉफिट होता है वो बिजनेस प्रॉफिट ही है. बट क्योंकि उसका एक स्पेसिफिक आर्टिकल है कि वो कब टैक्स होगा, कैसे टैक्स होगा, इसलिए उसका टैक्सेशन आर्टिकल 7.1 से, जो कि एक जनरल क्लॉज है ऑन टैक्सेशन ऑफ बिजनेस प्रॉफिट, एक्सक्लूड कर दिया गया है. फर्दर, इनकम डिराइव फ्रॉम फर्निशिंग ऑफ इंडिपेंडेंट पर्सनल सर्विसेज फॉल्स अंडर आर्टिकल 7 ऑफ द OECD मॉडल ड्यू टू डिलीशन ऑफ आर्टिकल 14 इन द OECD मॉडल. आर्टिकल 14 डील करता है इंडिपेंडेंट पर्सनल सर्विसेज से. जो इंडिविजुअल हैं, आर्किटेक्ट हैं, इस तरह के लोग अगर कुछ सर्विसेज देते हैं, पहले इसके लिए एक सेपरेट आर्टिकल 14 होता था OECD मॉडल में, अब वो डिलीट हो गया. तो अब इनको भी आप बिजनेस प्रॉफिट मान के आर्टिकल 7 में ही टैक्स कर देंगे. बट जहाँ तक बात UN मॉडल की है, वहाँ पर ये क्लॉज अभी एप्लीकेबल है, इसलिए वो आर्टिकल 7 में नहीं, अगर UN मॉडल के जैसी कोई ट्रीटी है तो वो आर्टिकल 14 में टैक्स होगा. आर्टिकल 7.1 ऑफ द UN मॉडल प्रोवाइड्स द राइट टू द सोर्स स्टेट टू टैक्स प्रॉफिट्स ऑफ एन एंटरप्राइज ऑफ अ स्टेट ऑफ रेजिडेंस If both the following conditions are fulfilled. अगर ये दोनों condition होती हैं fulfill, तो ही non-resident का business profit जो है वो source state में taxable होगा.
क्या कंडीशन है? एंटरप्राइज कैरीज ऑन बिजनेस इन सोर्स स्टेट, द वर्ड स्टेट इज मिसिंग हियर, एंड सच बिजनेस इज कैरीड ऑन थ्रू अ पीई इन दैट स्टेट. नाउ द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रूल वी जस्ट डिस्कस्ड, सो वी आर नॉट गोइंग टू डिस्कस इट अगेन, राइट? बट अप्लाइंग द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रूल, वॉट इज टू बी टैक्स्ड इन द सोर्स स्टेट? प्रॉफिट्स विच आर एट्रीब्यूटेबल टू सेल ऑफ सेम और सिमिलर गुड्स और मर्केंडाइज और अदर बिजनेस एक्टिविटीज विच आर सेम और सिमिलर काइंड एज दोज इफेक्टेड थ्रू दैट पीई. अगर पीई के थ्रू आप कोई गुड्स या बेच रहे हैं या मर्केंडाइज बेच रहे हैं और आप इंडिपेंडेंटली भी बेच रहे हैं, उनका प्रॉफिट भी पीई को एट्रीब्यूट होगा. कोई और बिजनेस एक्टिविटी करते हैं जो पीई वाली एक्टिविटी से सेम है या सिमिलर है, उसका प्रॉफिट भी एट्रीब्यूट होगा अगर ट्रीटी में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रूल है. नाउ फॉर द पर्पस ऑफ दिस आर्टिकल एंड आर्टिकल 23A, 23B, ये हम बाद में देखेंगे, प्रॉफिट्स दैट आर एट्रीब्यूटेबल इन ईच कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट टू द पीई रेफर टू इन पैराग्राफ 1 आर द प्रॉफिट्स इट माइट बी एक्सपेक्टेड टू मेक इन पर्टिकुलर इन इज डीलिंग विद अदर पार्ट्स ऑफ द एंटरप्राइज if it were a separate and an independent enterprise engaged in the same or similar activities under same or similar conditions. PE जो है एक तरह से देखा जाए तो non-resident का ही part है, ये कोई separate entity तो है नहीं. but tax purpose के लिए जब हम profit calculate करते हैं कि PE के कितने profit के ऊपर source state में tax देना है, उसके लिए condition ये होती है कि आप PE को treat करेंगे कि अगर ये independent company होती है जो सेम या सिमिलर ट्रांजैक्शन कर रही होती सेम कंडीशंस में, तो इसका प्रॉफिट कितना होता और वो जो प्रॉफिट है उसके ऊपर पीई को इंडिया में टैक्स देना पड़ेगा. अब प्रॉफिट कितना होगा ये डिसाइड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? वी विल हैव टू टेक इनटू अकाउंट द फंक्शंस परफॉर्म्ड, एसेट यूज्ड एंड रिस्क अज्यूम्ड बाय द एंटरप्राइज थ्रू द पीई एंड थ्रू अदर पार्ट्स ऑफ द एंटरप्राइज. इस पीई ने क्या एक्टिविटी की, क्या फंक्शन किए, क्या एसेट यूज़ किए, क्या रिस्क लिए, वो सब फायर एनालिसिस, अगर आपको ध्यान हो हमने ट्रांसफर प्राइसिंग में इसके बारे में काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था, एक फायर एनालिसिस हमें करना पड़ेगा. उसके बेसिस पे अराइव करना पड़ेगा कि इसमें जो प्रॉफिट्स एट्रीब्यूट होने चाहिए वो कितने होंगे प्रॉफिट्स, राइट? This article provides for computation of profits of the PE. It provides that for computing profits, the PE should be treated as independent and separate entity. Accordingly, the transaction of the PE with the head office and other related enterprise, this should be and, are to be recasted, assuming these are two independent entities. Some of the assumptions in computation of profits are that the PE is a separate and independent, engaged in same or similar activities. Such activities are performed under same or similar conditions. The profit to be attributed to the PE have to be calculated considering what are the functions of the PE, what are the assets which are used, and what are the risks which are assumed by the PE. It is assumed that the PE is dealing wholly independently with the enterprise of which it is a PE. Matlab, जब ये पी जो भी ट्रांजैक्शन कर रही है इस नॉन रेजिडेंट के साथ, अजम्पशन ये होती है कि ये दोनों एक इंडिपेंडेंट एंटरप्राइज है, राइट? सो द यूएस मॉडल इज मोर लेस सिमिलर, राइट? सेकंड इज द यूएन मॉडल. इसमें एक लाइन एक्स्ट्रा है, एंड डीलिंग होली इंडिपेंडेंटली विद द एंटरप्राइज ऑफ विच इट इज अ पी. थोड़ा सा लैंग्वेज में फर्क है बट इफेक्टिवली सब्सटेंस में सेम ही है. नाउ अब रेवेन्यू तो हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है? हमने कहा जो हेड ऑफिस के साथ ट्रांजैक्शन है उनको एक तरह से रीकास्ट करना पड़ेगा अज्यूमिंग दोनों इंडिपेंडेंट कंपनीज हैं. अब हेड ऑफिस के साथ रेवेन्यू के ट्रांजैक्शंस हो सकते हैं, एक्सपेंसेस के ट्रांजैक्शन होते हैं, राइट? तो इनको कैसे कैलकुलेट करेंगे, लेट अस सी दैट. इन डिटर्मिनेशन ऑफ प्रॉफिट्स ऑफ पी, और यहाँ हम यूएन मॉडल की बात कर रहे हैं, देयर शैल बी अलाउड एज अ डिडक्शन एक्सपेंसेस विच आर, कौन कौन से खर्चे की डिडक्शन मिलेगी अब हम इसकी बात कर रहे हैं. इनकर्ड फॉर द पर्पस ऑफ बिजनेस ऑफ द पी इंक्लूडिंग एग्जीक्यूटिव एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस सो इनकर्ड.
जो भी खर्चा पीई के लिए किया है, चाहे वो जनरल है, एडमिनिस्ट्रेटिव है, उस सब का डिडक्शन मिलेगा, चाहे वो कहाँ इनकर किए हों, वेदर इन द स्टेट इन विच द पीई इज सिचुएटेड और एल्सवेयर, चाहे ये खर्चा इंडिया में हो जहाँ पीई है या कहीं और ये खर्चा किया गया। हाउएवर नो सच डिडक्शन शैल बी अलाउड इन रिस्पेक्ट ऑफ अमाउंट इफ एनी। लेकिन जब आप खर्चे की बात करते हैं तो किसी अमाउंट की डिडक्शन नहीं मिलेगी। कौन सा अमाउंट? विच इज पेड अदरवाइज दैन टूवर्ड्स रीइंबर्समेंट ऑफ एक्चुअल एक्सपेंसेस बाय द पीई टू द हेड ऑफिस ऑफ द एंटरप्राइज और एनी ऑफ हिज अदर ऑफिसेस बाय वे ऑफ रॉयल्टी फी और अदर सिमिलर पेमेंट इन रिटर्न फॉर द यूज ऑफ पेटेंट और अदर राइट्स और बाय वे ऑफ कमीशन फॉर स्पेसिफिक सर्विसेज परफॉर्म्ड और फॉर मैनेजमेंट। अगर हेड ऑफिस की यहाँ पर पीई है, इसने हेड ऑफिस को कुछ खर्चा पे किया जो रीइंबर्समेंट है, मतलब मान लीजिए इसने कोई कंप्यूटर परचेज किया था $100 का, इसने बिल पीई को चार्ज किया, पीई ने $100 पे कर दिया, ये तो हो गया रीइंबर्समेंट ऑफ एक्सपेंसेस। बट अगर ये पीई हेड ऑफिस को कोई भी खर्चा देती है जो इन कैटेगरीज में फॉल करता है, वो डिडक्टेबल नहीं होगा, एक्सेप्ट इन केस ऑफ बैंकिंग एंटरप्राइज बाय वे ऑफ इंटरेस्ट ऑन मनी लेंड टू द पीई। अगर पीई को खर्चा करने के लिए इस हेड ऑफिस ने कुछ पैसा दिया है और उसके ऊपर ये इंटरेस्ट चार्ज करता है, पीई को उसको डिडक्शन नहीं मिलेगी, एक्सेप्ट अगर ये पीई क्या हो, ये एक हेड ऑफिस जो है एक बैंक हो। लाइकवाइज नो अकाउंट शैल बी टेकन इन डिटर्मिनेशन ऑफ प्रॉफिट्स ऑफ अ पीई फॉर अमाउंट्स चार्ज्ड अदरवाइज दैन टूवर्ड्स रीइंबर्समेंट ऑफ एक्चुअल एक्सपेंसेस। सेम क्राइटेरिया रेवेन्यू साइड पे भी लगेगा। अगर पीई ने हेड ऑफिस से या अदर पार्ट्स ऑफ इस कंपनी से कोई इनकम रिसीव करी है, राइट, बाय वे ऑफ रॉयल्टी फी और अदर सिमिलर पेमेंट्स, बाय वे ऑफ कमीशन फॉर स्पेसिफिक सर्विसेज या मैनेजमेंट, इन सब की कोई भी इनकम कंसिडर नहीं की जाएगी। सेकेंडली, अगर पीई ने कोई फंड एचओ को दिए थे और पीई को इंटरेस्ट इनकम मिलती है, वो सेम इनकम भी इनकम में इंक्लूड नहीं होगी अनलेस दिस इज अ बैंकिंग एंटरप्राइज। Where in accordance with paragraph 2, the contracting state adjusts the profit that are attributable to a PE of an enterprise of one of the contracting states. अब मान लीजिए एचओ ने पीई से रॉयल्टी चार्ज की, पीई ने पे कर दी, लेट्स से $100 की। इंडिया ने कहा कि हम इस पीई को इस रॉयल्टी की डिडक्शन नहीं देंगे। इसका मतलब क्या हुआ कि वेयर अ कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट यानी इंडिया एडजस्ट द प्रॉफिट्स दैट आर एट्रिब्यूटेबल टू अ पीई, इसके प्रॉफिट्स एडजस्ट कर दिए, एंड टैक्सेस अकॉर्डिंगली प्रॉफिट्स ऑफ एन एंटरप्राइज दैट हैव बीन चार्ज टू टैक्स इन द अदर स्टेट। मतलब अब यहाँ पर इन्होंने मान लीजिए इस रॉयल्टी इनकम पर टैक्स दे दिया, द अदर स्टेट शैल टू द एक्सटेंट नेसेसरी टू एलिमिनेट डबल टैक्सेशन ऑन दीज प्रॉफिट मेक एन अप्रोप्रिएट एडजस्टमेंट टू द अमाउंट ऑफ टैक्स चार्ज ऑन दोज प्रॉफिट्स। अगर यहाँ ये अलाउ नहीं हुआ तो यहाँ पर जो इनकम कंसिडर की थी, देन इट इज एन ऑब्लिगेशन ऑन दिस कंट्री, लेट्स से इफ इट इज US, टू नॉट टैक्स दिस रॉयल्टी। इन डिटर्मिनिंग सच एडजस्टमेंट द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी ऑफ कॉन्ट्रैक्टिंग स्टेट शैल इफ नेसेसरी कंसल्ट ईच अदर। आर्टिकल 7(3) डील्स विद द केस in which the provision of Article 7(2) are applied and result in tax adjustment in the state of source. Given that such an adjustment is likely to result in an increase in tax in the state source state, Article 7(3) provides that the state of residence should provide a corresponding adjustment in the taxation of NR to avoid double taxation. Double taxation kaise hua? Deduction ka kharcha nahi mila, to income PE ke badh gayi aur wahan par bhi is pe tax lag gaya. This clause is absent in the UN model. OECD model is similar to US, but US provide for corresponding adjustment only when the state of residence agrees with the adjustment made by the source state. इसका मतलब क्या हुआ? अगर यहाँ adjustment हुई और US बोलता है कि नहीं, मेरे हिसाब से adjustment नहीं होनी चाहिए थी, तब वो इसका credit नहीं देंगे, वो भी इस royalty income को tax करेंगे. But US अगर मान जाता है कि हाँ ये adjustment सही थी, तब इसका कॉरेस्पॉन्डिंग एडजस्टमेंट मिलेगा।